Now I have come again before you with another question on total income, which has been set under Calcutta University BCom Honours in 2018. Let's start. Dr. Monu Malakar, aged 38, a resident individual of India and a disabled person, mind it, disabled person, not severe, furnished the following details of her income. During the previous year, 2018-19, compute her total income for the assessment year 2019-20. Mind it very carefully that financial year means previous year, okay? Therefore, financial year is 2018-19. That is previous year 2018-19. But recently, a budget has been passed with respect to financial year 2019-20. Mind it. And this year, you are going to sit for the exam. And your financial year will be 2018-19. Okay, let's start. This is the answer part here. Now you have to write the heading computation of total income of Dr. Monorama Malakar, a resident individual for the assessment year 2019-20 relating to previous year 2018-19. That means 1 year back. Now at first, I'm starting from salary. Where is salary? Number 4, gross salary. Dekho, gross salary se main shuru karta hu, kyunki hame pata hai ki 5 type ka source of income hota hai. Income from salary, number 1. Number 2, income from house property. Number 3, income from business and profession. Number 4, income from capital gains. And number 5, income from other sources. Jab hame nahi pata chalega kaha se iska income ho gaya, to income from other sources mein dal do. Ye sabse aasan tarika hai. To gross salary 6 lakhs hai. Maine put kar diya gross salary, income from salary, okay, and gross salary 6 lakhs, okay. Now, under section 16.1, standard deduction. Standard deduction for financial year 2018-19 is 40,000. Lekin financial year 2019-20 mein iska value ho gaya 50,000. Mind it, when I will solve another question related to financial year 2019-20, then standard deduction will be rupees 50,000 in place of rupees 40,000, okay? Now 40,000, you have to consider this item. Standard deduction 40,000, therefore we get 5,60,000. Now, income from house property, the next item. Kitna hai? 1 lakh rupiah hai. To 1 lakh le liya. Iska koi deduction nahi hai. Kyunki agar unhone house property ke upar loan liya hota, agar repairing karta, tab iske upar ek chhoot milta. Hame pata hai ki 24B, under section 24B mein kya bata hai? Ki agar interest on loan for house building or repairing, etc., you are getting a deduction up to rupees 2 lakhs. Okay. Therefore, in this particular case,
1 lakh will come here. The third one is income from profession, business and profession जो है वो आइटम, थर्ड आइटम देखो कलेक्शन फ्रॉम प्रोफेशन कितना है 6,60,000 मैंने लिख दिया, लेकिन एक्सपेंसेस कितना हुआ 4,20,000 तो लेस कर दो तो कितना आया इनकम आ गया, ठीक है। और शेयर ऑफ इनकम फ्रॉम बिजनेस ऑफ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एज ए मेंबर ए नॉट टैक्सेबल है, ये जो है देखो सी रिसीव्ड हियर शेयर इनकम फ्रॉम बिजनेस ऑफ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली 52 ईयर्स ये पूरा छूट है, इसलिए इसको ध्यान में रखना चाहिए कि नॉट टैक्सेबल दैट अमाउंट ऑफ रुपीज 52,000 व्हिच हैज बीन रिसीव्ड बाय हर फ्रॉम द बिजनेस ऑफ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली इज कंप्लीटली नॉट टैक्सेबल और टैक्स फ्री। Therefore, nil. Naturally, if we add the three items, then we get 8 lakhs. ये क्या है? Gross total income. 8 lakhs आ गया, ठीक है? यहाँ तक शायद तुम्हें पता चल गया कैसे करना है. अभी क्या करना है? क्या छूट है? क्या deduction है? हमें पता है कि 80C से 80U तक हमें deduction है. हमें deduction मिलता है. आहिस्ते आहिस्ते मैं पूरा चीज डिस्कस करूंगा 80C से 80U तक क्या क्या डिडक्शन है, फिनेंशियल ईयर 2019-20 के लिए क्या डिडक्शन है, फिनेंशियल ईयर 18-19 के लिए क्या डिडक्शन है, दोनों के बीच में क्या अंतर है मैं बता दूंगा, ठीक है। अभी क्या कर रहा है अंडर सेक्शन 80C, यहाँ पे देखो सी डिपोजिट इन पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये क्या लिखा हुआ नो लिमिट, मतलब पूरा लेना पड़ेगा। पेमेंट ऑफ हाउसिंग लोन टेकन फॉर हर रेसिडेंस कितना है, प्रिंसिपल अमाउंट है 75,000, ठीक है, प्रिंसिपल अमाउंट एंड द बैलेंस इज इंटरेस्ट ऑन लोन। पेमेंट ऑफ हाउसिंग लोन टेकन फॉर हर रेसिडेंशियल हाउस, देखो 1,40,000 है, 1,40,000 के बीच में 75,000 प्रिंसिपल अमाउंट है और बाकी जो है इंटरेस्ट है। तो पेमेंट ऑफ हाउसिंग लोन टेकन फॉर हर रेसिडेंशियल हाउस ये 75,000 आ जाएगा, क्योंकि प्रिंसिपल अमाउंट जो है, जो प्रिंसिपल अमाउंट दे रहा है, जितना लोन लिया था उसमें से क्या रिपे कर रहा है ये देखना चाहिए। 75,000 इस साल में रिपे कर दिया तो 75,000 आ गया यहाँ पे, तो 1,20,000 रुपया है। और इसके बाद देखो स्कूल ट्यूशन फीस जो है 15,000 ये भी लेना पड़ेगा, लेकिन इसमें एक पाबंदी है, देयर इज अ रेस्ट्रिक्शन ओनली फॉर 2 चिल्ड्रन इट इज अलाउड, ओके, देयरफॉर 15,000 फॉर 2 चिल्ड्रन। यहाँ पे कोई पे बताया नहीं कितने चिल्ड्रन हैं, तो मान लो कि 2 चिल्ड्रन हैं तो 15,000 आ जाएगा, तो 1,20,000 आ गया, ये छूट मिलेगा अंडर सेक्शन 80C। ये ध्यान में रखना चाहिए कि मैक्सिमम जो डिडक्शन है 1,50,000 तक तुम डिडक्शन ले सकते हो। इसके बाद देखो अंडर सेक्शन 80D, 80D में क्या बताया कि मेडिक्लेम, मेडिक्लेम करते हैं तो मेडिक्लेम मतलब तुम अपना पैसे से ट्रीटमेंट करो, बाद में मिल जाएगा, ये एक इंश्योरेंस है हेल्थ इंश्योरेंस। तो पेड कितना पे किया 23,000 पे कर दिया, ठीक है। इसके बाद देखो क्या पे किया फॉर हर्सेल्फ 6,000, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम रुपीज 23,000 एंड प्रिवेंटिव हेल्थ केयर के लिए 6,000, तो दोनों को जोड़ दो, जोड़ने के बाद क्या आता है 31,000, लेकिन हमें पता है कि 31,000 नहीं मिलेगा, मिलेगा तो सिर्फ 25,000। अगर सीनियर सिटीजन होता
यहाँ पे देखो उम्र कितना है, इधर देखो उम्र कितना है, उम्र है 38 इयर्स। तो 38 इयर्स है, ये सीनियर सिटीजन नहीं है, इसलिए ये 25,000 जो है वो नहीं मिलेगा, सिर्फ 25,000 तक ही मिलेगा। तो मिल गए तो 31,000 खर्च हो गया, लेकिन 25,000 टैक्स फी होगा। ठीक है, इसके बाद देखो 80GGC, डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टी। एनी पॉलिटिकल पार्टी को आप डोनेशन करोगे तो तुम्हें एक छूट मिलेगा। तो यहाँ पे देखो डोनेशन टू रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी होगा, रिकॉग्नाइज होना चाहिए। कहाँ कितना तक, 15,000। तो 15,000 मिल गया। अगर सुमेनियन में तुम डोनेट कर दिया वो नहीं मिलेगा, सिर्फ डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टी को मिलेगा 15,000। हो गया 15,000 डोनेशन कर दिया, पूरा ही छूट हो गया। इसके बाद देखो अंडर सेक्शन 80U, इसमें क्या बताया गया है, अगर डिजेबल्ड है, पहले लिखा हुआ कि डिजेबल्ड, मैंने टिक मार्क दे दिया था, डिजेबल्ड है। अगर डिजेबल्ड है तो क्या करेगा, तो ये देखना चाहिए कि 40% से 80% तक अगर डिजेबल है तो 75,000 डिडक्शन मिलेगा। अगर 80% ज़्यादा है तो 1,25,000 डिडक्शन मिलेगा। इधर बताया नहीं कि कहाँ तक डिजेबल्ड है। मैंने मान लिया कि 40% से 80% तक डिजेबल्ड है, तो मान लो कि 75,000 डिडक्शन मिल गया, तो 2,35,000 ये छूट मिलेगा, डिडक्शन अंडर सेक्शन 80C टू 80U। 80C में मिल गया 1,20,000, 80D मेडिक्लेम के लिए मिल गया 25,000, और 80GGC में मिल गया 15,000 पॉलिटिकल पार्टी के लिए, और 80U डिजेबल पर्सन के लिए मिल गया 75,000। तो टोटल डिडक्शन मिल गया 2,35,000। तो इसमें से घटा दो 8 लाख से, ये घटा दो, कितने मिलेगा, 6,65,000। ये क्या है, ये टोटल टोटल इनकम हो गया। ठीक है, टोटल इनकम हो गया यार। तो यहाँ तक मुझे पूछा है कि टोटल इनकम कितना होगा, तो मैंने बता दिया कि 5,65,000, 5,65,000 रुपीज विल बी हार्ड टोटल इनकम। ओके, थैंक यू वेरी मच। आई थिंक ऑल ऑफ यू हैव बीन एबल टू अंडरस्टैंड माई एक्सप्लेनेशन, एंड इफ यू लाइक माई एक्सप्लेनेशन देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।